के 5 बज चुका है। मैं जा रही हूँ नाश्ता बनाने। नाश्ते में आज मैं बना रही हूँ पनीर के पकौड़े। ऑलरेडी मैंने पनीर काट के रख दिया है। मैंने धनिया भी काट के रख दिया, अदरक का पेस्ट भी बना हुआ है, हरी मिर्च भी काट दिया, मैंने प्याज भी बारीक काट के रखा हुआ। अब मैं जा रही हूँ बेसन, अभी बेसन मैंने घोला नहीं है, बेसन जा रही हूँ घोलने थोड़ा सा। और दोस्तों आज तो मैं बहुत ज़्यादा बिजी थी इसलिए वीडियो नहीं बना पाई। आज संडे था इसलिए मैंने आज अपने रूम की सफाई की हूँ, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाई हूँ। अब समय मिला वीडियो बना रही हूँ। वैसे बच्चे भी बहुत परेशान कर रहे थे। ये देखिए दोस्तों मैंने बेसन घोल ही लिया है, थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल लिया मैंने। Is that your head down? Yeah, you're in the mood. Oh, to come unwound. There's something in the air, something different. कितना अच्छा लग रहा है देखने में, कितना प्यारा लग रहा है। अब इसमें मैं पनीर डालूंगी। ये मैंने पनीर डाल दिया, इसे भी मिक्स कर लूंगी। चलिए देखिए दोस्तों कैसी बन रही है। गरम गरम खाना हो तो आ जाइएगा दोस्तों। Letting loose, is that your head down? Yeah, you're in the mood. देखिए दोस्तों ये मैंने गरमा गरम डाले पकोड़े, ये देखिए। बताइएगा दोस्तों कैसे बने हैं, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Letting loose, is that your head down? Yeah, you're in the mood. पनीर के पकौड़े खाना मेरे बेटे को भी बहुत पसंद है। पनीर के पकौड़े मेरे हस्बैंड को भी बहुत पसंद है। पनीर के पकौड़े बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं पनीर के पकौड़े। ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा कलर आ गया है पनीर के पकौड़े में। अभी निकाल के दिखाऊंगी, अभी पक रहे हैं, अभी पके हुए नहीं है। जब पक जाएंगे तब निकाल के दिखाऊंगी कैसे बने हैं। ज़रूर कमेंट में ज़रूर दोस्तों बताइए। और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना दोस्तों, जितना हो सके उतना शेयर भी करना। अब जानते ही दोस्तों कि गर्मी कितनी काफ़ी पड़ रही, बहुत भयंकर गर्मी पड़ी, पूरा पसीने से भीग गई हूँ, इतनी गर्मी पड़ रही है। अब ये देखिए मैं निकाल रही हूँ अपने पकौड़े। Letting loose, is that your head down? Yeah, you're in the mood. Oh, to come unwound. There's something in the air, something. चलिए दोस्तों मेरे बन गए हैं पनीर के पकौड़े। अब जा रहे हैं हम गर्मा गर्म खाने।